अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। और ये जो है गर्मी का शदीद मौसम है और ये जो है ना मैं इनको फल वगैरह दे रहा हूँ, डाल रहा हूँ। ये इनके लिए बड़ा ज़रूरी है। ये देखिए माशाल्लाह शौक से ये लोग खाते हैं। और चूँकि इतनी गर्मी है तो पानी के अंदर हम ORS वगैरह भी डाल के दे देते हैं ताकि ये ज़रूरी है इनके लिए ORS। और ये मेरे जो है ऑस्ट्रोलॉग के चिक्स हैं, ये शौक से खा रहे हैं। इनको जो है ना वो 0 नंबर की फीड दी हुई है और अब मैं इनको ये जो फल वगैरह है बचा हुआ ये मैं इनको दे रहा हूँ। इसके साथ जो है वो कुछ और ये बची हुई रोटी है रात की, ये भी जो है ना ये शौक से खाते हैं। ये मैंने डाल दी, ये मैंने इनको दे दी है, ठीक है। और ये जो है ना और दूध में भिगो के या पानी में भिगो के आप इनको ये दें। अब ये मेरा दूसरा चिक है, इसको अलग आप सोच रहे होंगे क्यों रखा हुआ है, क्योंकि ये जो है ना लड़ते हैं आपस में बहुत ज़्यादा, तो इसको अलग रखा हुआ है। इसको भी मैंने यहाँ पे ये डाल दिया, तो ये माशाल्लाह से शौक से खाएगा। और ये ठीक है, ये देखें आप कितने शौक से ये लोग खाते हैं। ये अब मेरा दूसरा वाला चिक है, इसको भी पानी वगैरह दिया हुआ है। और ये जो है ये 3 बड़े हैं, तो इनको भी अलग रखा हुआ है। तो ये भी जो है ना तीनों लड़ते हैं उनके साथ, तो इनको अलग रखा हुआ है। इन तीनों का पेयर बन चुका है। ये देखें ये लेके भाग गया रोटी, बची हुई रोटी लेके भाग गया। थोड़ा सा हाथ गंदा हो रहा है, कोई बात नहीं, हाथ तो धो लेंगे, लेकिन चूज़ों के लिए कोई ऐसी बात नहीं है। आप अपने दिल से इनको दें खाना वगैरह तो ये शौक से खाएंगे। ये भी मैंने इनको थोड़ा फ्रूट डाल दिया, इनकी ग़िज़ाइयत के लिए अच्छा है, ठीक है। और थोड़ी सी और रोटी है, ये मैंने इनको दी है। अब ये इंशाल्लाह खा के ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। और ये मेरे छोटे वाले चूज़े हैं, सबसे छोटे वाले, ये भी बड़े एक्टिव है। इनको भी थोड़ा बहुत मैं डाल रहा हूँ रोटी वगैरह। अब ये देखें, अब ये डरते बहुत है लेकिन ये है माशाल्लाह बहुत एक्टिव है। देखें कैसे खा रहे हैं शौक से, ये देखें मेरे हाथ से भी खा रहे हैं, क्यूट है माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक है। और ये बल्कि मैं अभी तो मेरे हाथ गंदे हैं, मैं इसलिए अभी नहीं पकड़ूँगा। ये देखें, आ जाओ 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 आ जाओ। ये देखें ये देखें ये देखें ये देखें कितना क्यूट है माशाल्लाह। देखें, खा लो शाबाश खा लो, ठीक है। ये भी खा रहे हैं शौक से, ठीक है। अब मैं जो ये है मेरे माशाल्लाह से जो अलग पे रखा हुआ है, ये भी है। ये बाहर आने की कोशिश करेंगे, लेकिन इससे पहले ये बाहर आ जाए मैं भी इनको डाल देता हूँ। आ जाओ आ जाओ। ये जो रोटी है ये अब जो आखिरी है मैंने निकाल के इनको सारा ही खाना इनको डाल देता हूँ, ठीक है। ये शौक से खाते हैं पानी में डुबो के। बाजरा भी है, गंदगी वगैरह जो है ना आप इस पर इतना वो नहीं कीजिएगा। ये असल में सफाई होती है इनकी रोज़ाना, कभी एक दिन छोड़ के एक दिन, लेकिन बड़े हो गए माशाल्लाह। तो है पानी भी इनका वहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। ये इनको दे दिया। और अब कौन से रह गए चूज़े मेरे, ये हो गए मेरे। अब ये इनको मैं जितने भी बचा हुआ है ये इनको मैं दे रहा हूँ व्यूअर्स, आप देख लें, ठीक है। ये मैंने इसको थैली में वापस अंदर डाल दिया। अपने घर वाले जो भी हम पानी में ORS डाल के इनको जो है ना वो डाला हुआ है। आप ये देख सकते हैं पानी में इसको ORS डाला हुआ है, क्योंकि ये गर्मियाँ जब होती है तो इनको ORS देना ज़रूरी है। आप ORS ज़रूर दें अपने बच्चों को, चूज़ों को ORS ज़रूर दें। ये देखें ना बेचारे गर्मी से, हालांकि मैंने शेड लगाया हुआ ऊपर, ये तरपाल लगाई हुई है ऊपर, आप देख सकते हैं गर्मी से प्रोटेक्ट रखने के लिए, क्योंकि मेरे पास अभी जो जगह है घर में उसके लिए इनको ये इस तरह से रखना ज़रूरी है। और ठीक है व्यूअर्स, और अभी मैं ठीक है चले ओके। बस मैं एक चूज़े को पकड़ लूँगा, ये लगाइए, मैं थोड़ा सा क्लोजअप आपको दिखा दूँ। ये माशाल्लाह से बड़े हो रहे हैं, ठीक, 4 महीने के हो गए हैं माशाल्लाह। चले ओके, अपना ख्याल रखें व्यूअर्स। होपफुली आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी और फिर इंशाल्लाह मैं आपको अपडेट के साथ हाज़िर रहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।